इसकी बहन भी है ना? इसकी शादी है। क्योंकि हमारी गली में एक ही बहन की शादी है, शादी है। इसकी इतना है आपको ज़्यादा नहीं काटना है, ज़्यादा नहीं काटना। कुछ ज्यादा ही नहीं हुआ क्या?
लेकिन घर पे जाकर गाली मम्मी लोग चिल्लाती है नहीं होता मैंने तो बहुत थोड़ा थोड़ा स्टेप पता करना शुरू किया मैंने बहुत थोड़ा मम्मी लोगों को चलता नहीं प्रॉब्लम मम्मी तो चिल्लाएगी आते वक्त चिल्लाएगी
खेलो जाके बाहर। तो मैंने खेल लिया। तो भाई क्या कर रहा है, तुमको फैसला कर लो। मैं क्या करूं? मैंने सब कर लिया। मोबाइल देखना है बाकी। मोबाइल देखना है? और इसमें से गंदा गंदा कार्टून लगाएंगे। कौन सा कार्टून है गंदा वाला? पीहू आयु पीहू लगाइए। नहीं तो गंदा कार्टून लगा। वन टाइटल कोई अच्छा कार्टून लगा। देख लो सेट करो वीडियो में देखिए तो देखना जैसा ऐसा पूरा करो ऐसे ऐसे करो आगे करके देखो पीछे से दो हाथ करके देखो पीछे से इधर देख लो कैमरे इधर देखो उल्टा घूम रहे सीधे घूमो आगे ठीक है लेंथ पूरी रखी हूँ लेंथ में कम नहीं दे रही हूँ पूरी लेंथ रखा हूँ बैठो
लगाए ना पूरा मस्त। अब एक बार तुम खोल के लगा आपने इसे पूरे से झट पहले बाल बस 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 खींचना नहीं है, इस लगा लो। ठीक है